नमस्कार दोस्तों, आर.एस. डिजाइनर स्टिचिंग में आप सभी का स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम ब्लाउज का बैक नेक डिजाइन बनाना बताएंगे। तो देखिए, जो हम डिजाइन बनाएंगे वो बूट गले पर होगी। तो देखिए, आप लोग प्लीज वीडियो को पूरा देखा करिए शुरू से लेकर लास्ट तक। तो देखिए, इसका शोल्डर और आर्म होल हमने कट कर लिया है, अस्तर और कपड़े दोनों पर कट कर लिया है। तो देखिए, इसका शोल्डर हमने 7 इंच लिया है, आर्म होल भी 7 इंच लेंगे। और देखिए, जो ब्लाउज है तो ये 34 इंच चेस्ट साइज का ब्लाउज है। तो इसकी तैयार लंबाई हमने 14 इंच ली है। तैयार लंबाई 13 इंच है, तो 1 इंच ज़्यादा इस तरह देखिए 14 इंच लिया है। तो अब देखिए, गले की कटिंग करना है। तो देखिए, जो ऊपर गला रखेंगे उसकी चौड़ाई हम 4 इंच 2 पॉइंट लेंगे। गहराई इसकी 2 इंच लेंगे, 2 इंच 2 पॉइंट लेंगे। तो इस तरह देखिए, इसे कट कर लेंगे। इस तरह देखिए कट कर लिया है। अब जो नीचे गला रखेंगे उसे बुकरम पे कट करेंगे। तो देखिए, हमने बुकरम को डबल फोल्ड करके लिया है। तो जितनी लंबाई और चौड़ाई रखनी है उसी हिसाब से बुकरम लेना है। तो देखिए, इसकी चौड़ाई हमने 5 इंच ली है। देखिए, ऊपर से छोड़ते हुए इस तरह निशान बनाएंगे। और यहाँ से देखिए, इसकी गहराई हमें 8 इंच रखनी है, तो 8 इंच पर निशान बना देंगे। इसकी चौड़ाई 4 इंच पर लेंगे और इस तरह से निशान बनाएंगे। इस तरह देखिए, गले का शेप देना है। तो देखिए, यहाँ से हमने इसकी चौड़ाई 4 इंच ली है, तो यहाँ से थोड़ा सा कम लेंगे। पूरी गले की चौड़ाई हम 7 इंच लेंगे। तो देखिए, यहाँ पर इसको अच्छे से बना देते हैं। तो अब देखिए, इसे कट कर लेंगे। इसकी गहराई हमने 8 इंच ली है और चौड़ाई पूरी डबल फोल्ड किया है इसे। तो पूरी चौड़ाई इसकी 7 इंच है, 3.5 इंच है डबल फोल्ड करके। तो इस तरह देखिए, इसे कट कर लिया है। तो इस तरह देखिए, इसको अच्छे से कपड़े पर मिलाते हुए रख लेंगे। तो अच्छे से रखकर इस पर पेस्ट कर देंगे, तो ये कपड़े पर पेस्ट हो जाएगा। तो देखिए, पेस्ट करने के बाद बाहर की साइड से ज़्यादा कपड़े को कट करेंगे। बस यहाँ पर आधा इंच बचाते हुए कट करना है। तो इस तरह देखिए, कटिंग हो गई है। तो अब देखिए, पहले इसका ऊपर वाला गला तैयार कर लेंगे। तो अच्छे से बनाते हुए गले पर सिलाई लगा देंगे। उसके बाद देखिए, नीचे की तरफ सिलाई लगा देंगे और इसको पलट कर तैयार कर लेना है। तो देखिए, नीचे की तरफ भी सिलाइयाँ लगा दी है। तो इस तरह से देखिए, इसको पलट लेंगे और पलटने के बाद गले पर सिलाइयाँ लगा देंगे। इस तरह देखिए, गले पर सिलाई लगा दी है। देखिए, हमारा ये गला तैयार हो गया है। तो इस तरह देखिए, इसको बराबर से मोड़कर इस तरह उंगली से दबाएंगे तो इस पर निशान आ जाएगा। अच्छे से इसको बना लेंगे। बिल्कुल बराबर से बनाना है, तभी गला बिल्कुल बराबर से बनता है। तो अब देखिए, इस गले को हमें बनाना है। पहले देखिए, बाहर वाली साइड से जो कपड़ा थोड़ा ज़्यादा लिया है उसे इस तरह मोड़ते हुए सिलाई लगा देना है। तो इस तरह देखिए, सिलाई लगा दी है बाहर वाले कपड़े पर। तो देखिए, इस पर भी सेंटर मार्क करना है। पहले इसको बिल्कुल बराबर से मोड़ लेना है और इस तरह उंगली से दबाना है तो इस पर निशान आ जाता है। तो देखिए, निशान बिल्कुल बराबर से बनाएंगे ताकि बिल्कुल बराबर से सिलाई चले। अब देखिए, जो ब्लाउज पर सेंटर मार्क किया है उसी से इसको मिलाते हुए रखना है। तो देखिए, इसको बिल्कुल गले के बराबर से रखेंगे और देखिए, बिल्कुल गले के बराबर से इस पर सिलाई लेंगे दोनों साइड से। तो यहाँ से देखिए, इसको हमें खुला रखना है, इस पर डोरी लगाना है। अगर आप बंद रखना चाहते हैं तो नीचे से ही सिलाई लगाएं। देखिए, अच्छे से मिलाते हुए इस पर पिन लगा देंगे ताकि ये बिल्कुल बराबर से रहे।
देखिए हमने सिलाई लगा दी है। अब देखिए यहाँ से इसको कट कर देना है। तो देखिए इस तरह कट कर दिया है। अब पूरे गले पर कट लगा देंगे। कट लगाने के बाद इस तरह देखिए इसको अंदर की तरफ पलट देंगे। तो यहाँ पर देखिए अच्छे से बनाते हुए इसको पलट लेना है। तो इस तरह देखिए पलटने के बाद गले पर सिलाइयाँ लगा देंगे। तो इस तरह देखिए गले पर सिलाइयाँ लगा दी है। तो अब देखिए लेस लेंगे। तो देखिए ऊपर गले से लगाना है इसको। तो इस तरह देखिए लेस लगा दिया है। और देखिए दोनों साइड से प्लेट्स भी बना दिए हैं इसके। तो अब देखिए यहाँ पर हमने 3 इंच का चौकोर कपड़ा लिया है। और देखिए इस तरह से यहाँ पर इसको इससे डिजाइन बनाना है। तो इस तरह देखिए इसको लगाना है। यहाँ पर देखिए आधा इंच छोड़ते हुए इसे लगाना है या सेंटर से पे बिल्कुल बराबर से लगाना है। देखिए यहाँ पर इसको हाथ से सिलाई लगाते हुए लगा देते हैं। तो अब देखिए गोल्डन लेस लेंगे और इस तरह से लगाना है। तो इस तरह देखिए इसको लगा दिया है। तो यहाँ पर देखिए हम डोरी लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से डोरी लगा देंगे। तो अभी हमारा डिजाइन बन गया है। तो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई डिजाइन के साथ। थैंक यू, धन्यवाद।